question number 4. ABC Limited was ordered to wound up on 31st March 2017, on which date its balance sheet was as follow. Subscribed capital 10,000 shares of 100 each, 5% debentures, on which interest was also accrued, secured by floating charge on all assets. Bank overdraft secured by hypothecation of stock, sundry creditors, goodwill, building, plant, fixtures, stock, debtors, cash and P&L account. The amount estimated to be realized are, to estimated realizable value diya hua hai, goodwill, building, plant, fixtures, stocks and debtors. So, aap, jab bhi aap question ye padh rahe ho, to you can just put a star mark on those items in the assets, taki aapko samajh mein aaye ki okay, iska ERV niche diya hua hai. Creditors include 6,000 on account of wages of 15 men at 100 per month for 4 months, immediately before the date of winding up, 9,000 being the salary of 5 employees at 300 per month for previous 6 months, rent for godown for the last 6 months amounting to 3,000, income tax deducted out of salary of employees is 1,000 and director fee is 500. 3 years ago, the debit balance in profit and loss account was 77,925 and since that date, the accounts of the company have shown the following figures. Now they have given you data for 3 years ended, that is 31st March 15, 16 and 17. Hum log ka ye jo balance sheet hai, jab ye wound up ho raha hai, it is 31st March 17. So winding up ke 3 years pehle ka aapko data diya hua hai. They have given you gross profit, wages and salary, then they have given you all the expenses, wages and salary, electricity, debenture interest, bad debts, depreciation, director fees and miscellaneous expenses. In addition, it is estimated that the company would have to pay 5,000 as compensation to employee for injuries suffered by him, which was contingent liability not accepted by the company. So, ye contingent tha, but now company has to pay this. Prepare statement of affairs and deficiency account. So, statement of affairs, toh jaise usually hum log ab tak ke samay bana rahe the, वैसे ही बनाना है. डेफिशिएंसी अकाउंट जस्ट जो हम लोग ने अभी किया वही उसके बेसिस पे आपको डेफिशिएंसी अकाउंट बनाना है. सो नाउ स्टार्टिंग विद फर्स्ट द स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स. सो यहाँ पे मैंने फॉर्मेट बनाया है. कैसे फॉर्मेट बनता है अपना? पर्टिकुलर्स, लेफ्ट साइड भी रुपीज का कॉलम एंड राइट साइड भी रुपीज का कॉलम. दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 4. वी राइट ये कंपनी का नाम क्या है? एबीसी लिमिटेड. सो दिस इज स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स of ABC Limited, bracket me we write as in liquidation, as on 31st March 2017. Okay, अभी नीचे जो आपको gross profit और expenses का data दिया था, for the time being उसका यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है. अब तक के समय कैसे करते थे, हम लोग के पास बैलेंस शीट है, ईआरवी है, अगर कोई एक्स्ट्रा इनकम एक्सपेंस सॉरी एक्स्ट्रा लायबिलिटी आ जाती है तो उसका इफेक्ट देना है एंड कंप्लीट करना है. तो वैसे ही करते जाएंगे स्टार्टिंग विद द फर्स्ट. सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं? असेट्स. सो ये स्टार्ट हो जाएगा आपका असेट साइड से. असेट्स का आएगा एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू. सो यहाँ से आपका असेट्स चालू होगा. सबसे फर्स्ट क्या आता है? असेट्स नॉट स्पेसिफिकली प्लेस्ड, दैट इज योर लिस्ट ए. असेट्स नॉट स्पेसिफिकली प्लेस्ड एज पर लिस्ट ए. यू नीड टू मेंशन कि आप कौन से लिस्ट के हिसाब से कर रहे हो. अभी यहाँ पे देखो आपके पास बहुत सारे असेट्स है, गुडविल से लेके कैश, पीएनएल, तो आपका लॉस है वो तो आएगा नहीं. सबका आपको रिवैल्यूड अमाउंट दिया है, सॉरी रियलाइजेशन वैल्यू दिया है. बट एक था, अगर कोई सिक्योर्ड है, अगर कोई असेट प्लेस्ड है तो वो आपको यहाँ पे नहीं लिखना है. तो सामने अगर आप देखोगे तो देयर वॉज डिबेंचर्स, बट डिबेंचर्स हैड अ फ्लोटिंग चार्ज ऑन ऑल द असेट्स. सो कोई फिक्स चार्ज नहीं था कोई भी असेट पे. जबकि यहाँ पे हम लोग कैसे कहते हैं? अगर फिक्स चार्ज है तो लिस्ट बी, अगर फिक्स चार्ज नहीं है कोई असेट पे तो लिस्ट ए. तो डिबेंचर से तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा. बट बैंक ओवरड्राफ्ट के बाजू में क्या लिखा है? इट इज सिक्योर्ड बाय हाइपोथिकेशन ऑफ स्टॉक. तो वो स्टॉक पे फिक्स चार्ज है, मतलब स्टॉक विल गो इन योर लिस्ट बी, बाकी सारे असेट्स विल कम इन योर लिस्ट ए. एंड यहाँ पे हम लोग कैसे लिखते हैं? पहले कैश बैंक, देन मार्केटेबल सिक्योरिटी, देन करंट असेट्स एंड देन फिक्स असेट्स. तो अकॉर्डिंगली वी गो इन दैट सीक्वेंस इटसेल्फ. तो स्टार्टिंग विद द कैश, कौन से असेट्स लिखते जाओ. सो फर्स्ट आ जाएगा मेरा कैश,
cash is rupees 500. Then you don't have marketable securities, but then we have debtors. Stock to jayega list B mein, to debtors aa jayega next. But debtors ka estimated realizable value diya tha, how much it is? 20,000. So debtors would be 20,000. Then they have given you stock to aayega nahi, fixtures, plant, building, goodwill. To wo sari cheeze likh deti hu main yahan pe, fixtures, plant, building and goodwill. Chalo sabka realized value niche diya hai. Dekho goodwill is sorry, yahan se chalu karte hain. Fixtures is 10,000. So my fixtures is 10,000. Plant is 5,25,000. Building is 3 lakhs. And goodwill, उसका बुक वैल्यू था 1 लाख, बट नाउ इट इज रियलाइज एट ओनली 1,000. सो जो दिया वही लेना है आपको रियलाइज वैल्यू. सो टोटल करो इसका, 500 प्लस 20,000 प्लस 10,000 प्लस 5,25,000 प्लस 3 लाख प्लस 1,000. सो इट इज 856,500. ये हो गया आपका लिस्ट ए. फिर चालू होगा अपना लिस्ट बी, असेट्स स्पेसिफिकली प्लेस्ड. दिस वुड बी एज पर लिस्ट बी. ओके, नाउ इन दिस वी प्रिपेयर 5 कॉलम्स. सो यहाँ पे हम लोग वो 5 कॉलम बना देंगे. एक था पर्टिकुलर्स, जहाँ पे एसेट का नाम, फिर उसका एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू, गाइस ये सेम है जो हम लोग ने प्रीवियस सम्स में किए हुए हैं. देन ड्यू टू सिक्योर्ड क्रेडिटर्स, इसमें से जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स है उनको कितना देना है. अगर मेरे पास वैल्यू कम है तो दैट कम्स टू डेफिशिएंसी. तो डेफिशिएंसी रैंकिंग एज अनसिक्योर्ड. एंड देन अगर सरप्लस आता है तो सरप्लस कैरेट टू लास्ट कॉलम. ओके, अपने पास असेट स्पेसिफिकली प्लेज में कौन सा था? सिर्फ एक है स्टॉक, जिसका एस्टिमेटेड रियलाइजेबल वैल्यू इज गिवन है, नीचे दिया है, इट इज 31,000. नाउ दिस इज गिवन सिक्योरिटी अगेंस्ट व्हाट? इट इज अगेंस्ट बैंक ओवरड्राफ्ट. बैंक ओवरड्राफ्ट इज सिक्योर्ड अगेंस्ट दिस स्टॉक. तो बैंक ओवरड्राफ्ट का कितना पैसा देना है? इट इज 25,000. सो वी आर एस्टिमेटिंग टू रियलाइज 31. This is all our rupees, but we have to pay only 25,000. So we are left with surplus of 6,000. ज़्यादा मिला, अगर कम आता तो deficiency आता, ज़्यादा है तो surplus. So now I can say balance of surplus of assets specifically प्लेस्ड. वो सरप्लस जो हम लोग बाकी सारे असेट्स के रियलाइजेबल वैल्यू में ऐड कर देंगे. सो दिस वुड बी 6,000. सो ये टोटल करो कितना हो रहा है, 6,862,500. दिस इज द वैल्यू ऑफ योर असेट्स विच इज अवेलेबल फॉर पेइंग ऑफ ऑल योर लाइबिलिटीज एंड इफ सरप्लस रिमेन्स टू योर कॉन्ट्रीब्यूटर्स योर मेम्बर्स. सो यहाँ पे हम लोग क्या लिखते हैं, एस्टिमेटेड टोटल असेट्स. ये टोटल असेट्स हो गया ये, प्लस अगर यहाँ का सरप्लस आया तो वो. सो दिस इज एस्टिमेटेड टोटल असेट्स
available for, it is available for first three things. Ye list B ke baad list C kya tha? Preferential creditors. Phir list D kya tha? Debenture holders. पूरा लिखने का डिबेंचर होल्डर्स सिक्योर्ड बाय फ्लोटिंग चार्ज ये लिस्ट डी था एंड अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स सो दिस अमाउंट इज अवेलेबल फॉर देम सो ये आपका सरप्लस आ गया दिस इज योर सरप्लस एंड ये एस्टिमेटेड टोटल असेट्स आ गया इसके बाद वी प्रिपेयर अ ग्रॉस समरी ऑफ असेट्स So, we'll prepare a gross summary. Gross summary of assets mein estimated gross value of asset specifically pledged जो आपका asset specifically pledged है उसका gross value आपको लेना है so उसका value देखो यहाँ पे gross value कितना है we are not taking the surplus उसका gross value कितना है 31,000 so specifically pledged assets का gross value is 31,000 and other assets The assets which were not specifically pledged. So other assets ka total kitna tha? 856,500. So ye dono ka total karenge to dekho kitna aa raha hai? 856,500 plus 31,000. That comes to 887,500. Ye gross assets ka total ho gaya. Ye ho gaya aapka assets side. Now we are starting with the liability side. So next aa jayega mera liabilities. और यहाँ पे हम लोग क्या लिखते हैं ग्रॉस लाइबिलिटीज नाउ इन लाइबिलिटीज अपना फर्स्ट कहाँ से चालू होता है जो लिस्ट बी का सिक्योर क्रेडिटर्स है वहां से ही सो वी फर्स्ट राइट इज सिक्योर्ड क्रेडिटर्स एज पर लिस्ट बी क्योंकि वो मेरा लाइबिलिटी है दो वी आर नॉट गोइंग टू पे इट अगेन बट वो मेरा लाइबिलिटी तो हो चुका है तो वो मुझे लाइबिलिटी दिखाना पड़ेगा कि ग्रॉस कितना था तो सिक्योर क्रेडिटर्स एज पर लिस्ट बी टू द एक्सटेंट ऑफ विच इज एस्टिमेटेड टू बी covered by assets specifically pledged to the extent of which it is covered by assets specifically pledged और ये जो secured अपना bank OD था वो पूरा cover हो गया था that is 25,000 now again we are not going to pay so यहाँ से तो nil हो जाएगा guys एक gross liability का column क्या होता है कि जो हम लोग जितना liability है उसका total करते जाते हैं एंड ये राइट साइड वाला कॉलम क्या है ये जो आपका 862 आया था एस्टिमेटेड असेट्स उसमें से उसका पे ऑफ करना है तो यहाँ पे आपको लाइबिलिटी का टोटल मिलता है जैसे अपना ग्रॉस असेट्स का टोटल आया एंड यहाँ पे आपको मिलता है क्योंकि पेमेंट करने के बाद कितना बचे पेमेंट करने के बाद कितना बचा नेक्स्ट कम्स टू प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स एंड प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स आर एज पर लिस्ट सी ये मेरा प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स नाउ इन दिस केस आपका प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स यहाँ पे इंपॉर्टेंस है देखो बहुत सारी चीज़ें दी है आपको इफ़ यू सी बैलेंस शीट के नीचे आपको डेटा दिया था वो रियलाइज वैल्यू का और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें अलग अलग दी थी क्रेडिटर्स के बारे में क्रेडिटर्स इंक्लूड सो टोटल जो 36,000 क्रेडिटर्स में 6,000 ऑन अकाउंट ऑफ वेजेस ऑफ 1500 एट 100 पर मंथ फॉर 4 मंथ्स इमीजिएटली बिफोर द डेट ऑफ वाइंडिंग अप 9,000 being salary of 5 employees at 300 per month for previous 6 months. Godown rent is outstanding for 6 months. Income tax deducted.
out of salary is again 1000 and director fees 500. ये सारी चीज़ें creditors में included है. ओके, अभी हम लोग ने ये पढ़ा था कि there are some payments which are considered to be preferential. जैसे there was 7 points, government taxes, employees के सारे benefits वगैरह थे and investigation के expenses थे. तो वो सारी चीज़ें इसमें से आपको find out करनी है कि कौन सा preferential जाएगा and कौन सा unsecured बचेगा. So if you see, जो wages है, wages goes for preferential payments. So यहाँ पे next मेरा आ जाएगा, पहले तो wages. कितना दिया wages आपको? It is for 15 men at 100 per month for 4 months. और हम लोग ने ये पढ़ा था salaries and wages outstanding for 4 months can be paid and per person वो 20,000 से कम होना चाहिए. तो यहाँ पे वो 20,000 से कम ही होगा because 100 rupees per month है. आप 4 महीने का देखोगे तो भी वो 400 ही होगा. सो दिस वुड बी 15 मैन इंटू रुपीज 100 इंटू 4 मंथ्स. सो दिस कम्स टू 15 इंटू 100 इंटू 4 6000. नेक्स्ट सैलरीज भी दिया है, सैलरीज इज फॉर हाउ मेनी पीपल? It is for 9,000 for salary of 5 employees at 300 per month for previous 6 months. Now in this case, आपका salary पूरा पूरा preferential नहीं जाएगा because the salary is outstanding for 6 months and we consider preferential only for 4 months. तो आपको सिर्फ 4 months का preferential calculate करना है. So that is 5 employees 300 per month. तो 5 employees into rupees 300 per month. And not 6 months, it is restricted only for 4 months as per your regulation. So it is 5 into 300 into 4. That again comes to 6,000. Next they are given you rent for godown is outstanding. Guys, godown rent is not a preferential payment. So वो यहाँ पे नहीं आएगा. Income tax on salary आ जाएगा 1,000 because that is a preferential payment. So यहाँ पे और एक आ जाएगा. Income tax on salaries 1,000 एंड उसके बाद डायरेक्टर फीस है तो वो भी आपका प्रेफरेंशियल पेमेंट नहीं है. बट इफ़ यू सी आपके सब में लास्ट पॉइंट में दे हैव गिवन यू कंपेंसेशन, एम्प्लॉय कंपेंसेशन, वो जो क्रेडिटर में इंक्लूडेड नहीं है बट वो कंपेंसेशन है, दैट इज 5,000 रुपीज. तो आपका 5,000 का वर्कमैन कंपेंसेशन भी आएगा क्योंकि वर्कमैन कंपेंसेशन इज अ प्रेफरेंशियल पेमेंट. फाइव थाउजेंड, सो ये टोटल करो, सो दिस कम्स टू 18,000 एंड ये ग्रॉस लाइबिलिटी में भी आ जाएगा. यू कैन राइट सेपरेट, यू कैन राइट टोटल ऑल्सो. अब यहाँ पे टोटल 18 लिखोगे तो भी चलेगा. सो प्रेफरेंशियल पेमेंट्स हो गया. सो नाउ ये माइनस करोगे तो उसके बाद क्या बचेगा? बैलेंस ऑफ estimated assets available for, now this is available for preferential हो गया तो this is available for debenture holders 6 secured by floating charge and unsecured creditors. So this is balance left. अभी आपको balance minus करना है. Guys, balance कहाँ से निकालोगे? यहाँ पर तो कुछ नहीं है but जो gross assets का total, sorry gross assets क्या, ये जो balance of total assets का total था तो वहाँ से आप निकालोगे. So this is 862,500 minus 18,000. So it is 844,500. This is left for debenture holder secured by floating charge. Now next क्या आ जाएगा? Debenture holders secured by floating charge. इसका list क्या था? As per list D. As per list C preferential था, D debenture holders था. अभी डिबेंचर होल्डर्स का देखो कितना है,
They have given you debentures of 1,60,000 and interest accrued is 4,000. So when you are making the payment to debenture holders, we also take interest accrued on them. Matlab wo bhi aapka ek hi sath aayega, and that entire amount is secured on floating charge. So total ye aa jayega aapka 1,64,000. So gross liability is 1,64,000 aur payment bhi hoga 1,64,000. So ye minus karo, kitna bachta hai? Minus 1,64,000. This is 6,8,500. ये आपका सरप्लस बचा, तो यहाँ पे आप सरप्लस लिख सकते हो, एस्टिमेटेड सरप्लस एज रिगार्ड्स डिबेंचर होल्डर्स दिस इज एस्टिमेटेड सरप्लस एज रिगार्ड डिबेंचर होल्डर्स. अब इसमें से क्या माइनस होगा? अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स. सो नेक्स्ट अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स एज पर लिस्ट ई, लिस्ट ई के हिसाब से आपको अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स देखना है. अभी ये अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स में आपने जो टोटल क्रेडिटर्स थे उसमें से कुछ कुछ चीजें निकाल दी है एज प्रेफरेंशियल. सो आप लोग एक वर्किंग कर सकते हैं क्रेडिटर्स का. टोटल कितना था? टोटल क्रेडिटर्स वॉज 36,000. उसमें से वेजेस जो प्रेफरेंशियल निकाल दिया 6,000, सैलरी जो प्रेफरेंशियल के लिए निकाल दिया 6,000, लेस्ट इनकम टैक्स निकाल दिया था, इनकम टैक्स ऑन सैलरीज 1,000. इतना हम लोग ने प्रेफरेंशियल में निकाला है. सो ये देखो कितना आ रहा है, 36,000 माइनस 6,000 माइनस 6,000 माइनस 1,000 23. गाइज मैंने वर्कमैन कंपेंसेशन माइनस नहीं किया बिकॉज वर्कमैन कंपेंसेशन क्रेडिटर्स में इंक्लूडेड नहीं था. सो ये बचा इतना. अभी इसमें भी आपको अगर डिटेल्स देखोगे तो आपको बोला था कि रेंट आउटस्टैंडिंग है, डायरेक्टर फीस बाकी है और सैलरी का भी टोटल 6 मंथ्स था बट हम लोग ने प्रेफरेंशियल से 4 मंथ्स दिया है. सो अगर मैं वो बाइफोकेट करती हूँ तो आई कैन फाइंड आउट क्रेडिटर्स फॉर गुड्स कितना हो गया एंड आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितना हो गया. सो यहाँ से आप लेस कर सकते हो, लेस आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस. सो टोटल आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस देखो कौन सा आता है. एक तो रेंट का, रेंट का देखो क्वेश्चन में कितना दिया था, रेंट फॉर गोडाउन वॉज आउटस्टैंडिंग फॉर 3,000 एंड डायरेक्टर फीस 500 था और सैलरी भी टोटल 6 मंथ्स का था जिसमें हम लोग ने 4 मंथ्स प्रेफरेंशियल डाला है. तो वो सिर्फ 2 मंथ्स का अनसिक्योर्ड बचेगा क्योंकि 4 मंथ्स ऑलरेडी प्रेफरेंशियल में गया. सो रेंट वॉज 3,000 एंड डायरेक्टर फीस इज 500. सो रेंट 3,000, डायरेक्टर्स फीस 500 एंड सैलरी इज जो आउटस्टैंडिंग 2 मंथ्स का बचा. गाइस यहाँ पे देखो सैलरी कितने महीने का लिया था, 4 मंथ्स. सो अगेन आई कैन कैलकुलेट 2 मंथ्स, 5 × 3, 300 × 2 मंथ्स, सो दैट कम्स टू 3,000. सो ये टोटल आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितना हो गया, 3 + 3 + 500, तो दिस इज 6,500. सो इफ आई डिडक्ट 6,500, 23,000 माइनस 6,500, सो दिस इज 16,500. ये आपका हो गया गुड्स के लिए क्रेडिटर्स, अनसिक्योर क्रेडिटर्स. गाइज दिस इज ऑल्सो अनसिक्योर्ड एंड दिस इज ऑल्सो अनसिक्योर्ड बट सिर्फ हम लोग ने बाइफोकेट किया है. देखो यहाँ पे कैसे लिखेंगे हम लोग, एक आ जाएगा आपका क्रेडिटर्स फॉर गुड्स जो बैलेंस बचा 16,500, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं ट्रेड क्रेडिटर्स एंड दूसरा आ जाएगा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस. और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितना था, 6,500. सो यहाँ पे भी 16,500 एंड 6,500. ये समझ में आया गाइस? तो यहाँ पे कैसे हुआ कि पहले तो जो टोटल 36,000 का क्रेडिटर्स था उसमें से प्रेफरेंशियल निकाला, वर्कमैन वॉज अ कंटिंजेंट लाइबिलिटी इसलिए वर्कमैन कंपेंसेशन नहीं निकाला क्योंकि वो ऑलरेडी इंक्लूडेड था ही नहीं, तो वो निकाल दिया प्रेफरेंशियल जो भी था इसके अंदर. फिर बचा हुए में से
So outstanding expenses, though they are unsecured, but just to bifurcate how much is the outstanding expense and how much is your trade creditors, I have just excluded outstanding expenses. Aur ye ho gaya aapka trade creditors. So total to 23 aane wala hai. So ye total aa jayega 23,000. Ye unsecured creditors ka ho gaya. So now I can say is estimated surplus. We will left with surplus kyunki ye 680 hai aur abhi sirf 23,000 ja raha hai. So estimated surplus as regards creditors. So ye minus karo kitna aa raha hai 68500 minus 23,000. So this is 657,500 and this would be your difference between gross assets and gross liability. So gross liability ka pehle total karo kitna ho raha hai. So yahan sabka liability chalu hoga. So total karte jao 25,000 plus 6,000 plus 6,000 plus 1,000 plus 5,000 plus 1,64,000 plus ye total kitna tha 23,000. So this is 2,30,000 aur ye assets mein se minus karo minus 887,500. So we have 657,500. So ye apna gross assets and gross liability ka difference match ho gaya. Iske baad hum log kisko dete hain? Shareholders ko. So next we say issued and called up capital. Now you don't have preferential capital, but फिर भी अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो preference share capital as per list F is nil and equity share capital as per list जी. सो क्वेश्चन में देखो इक्विटी शेयर कैपिटल है कितना अपना. सो इट इज 10,000 शेयर्स ऑफ 100 इज दैट इज 10 लाख. सो यहाँ पे आ जाएगा 10,000 शेयर्स ऑफ रुपीज, दिस इज बिलो इक्विटी शेयर कैपिटल 100 ईच. से यहाँ से माइनस हो जाएगा 10 लाख. सो 657,500 माइनस 10 लाख 342,500. गाइज ये नेगेटिव आ गया. सो वी वर लेफ्ट विथ ओनली 657,500 बट वी हैड टू गिव टू द मेम्बर्स एस 10 लाख. सो यहाँ पे हो गया अपना डेफिशिएंसी, यहाँ तक सरप्लस चल रहा था. नाउ दिस वुड बी एस्टिमेटेड डेफिशिएंसी एज रिगार्ड्स members. ओके आप यहाँ पे लिख सकते हो एज पर लिस्ट एच, जो हम लोग ने प्रीवियसली डिस्कस किया लिस्ट एच जो आपका डेफिशिएंसी अकाउंट है उसके हिसाब से आपका ये लिस्ट डेफिशिएंसी आ गया. सो गाइज इसमें बाकी सारी चीज़ें नॉर्मल थी, जो सिर्फ अलग था दैट वॉज योर प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स का कैलकुलेशन. डायरेक्टली आपको नहीं बोला था कि प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स इतना है. फ्रॉम द एंटायर लिस्ट यू हैड टू फाइंड आउट वॉट एवर इज द प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स एंड जो आपका प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स नहीं है. तो ये हो गया आपका स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स एंड अब इसके बाद अपना होगा लिस्ट एच दैट इज डेफिशिएंसी अकाउंट. चलो अभी बनाएंगे हम लोग लिस्ट एच, क्योंकि क्वेश्चन में आपको पूछा था यू ऑल्सो नीड टू प्रिपेयर अ डेफिशिएंसी अकाउंट. तो ये हो गया मेरा सरप्लस और डेफिशिएंसी, बट क्योंकि पूछा है स्पेसिफिक डेफिशिएंसी अकाउंट आई जस्ट राइट एज लिस्ट एच डेफिशिएंसी अकाउंट, क्योंकि ये क्वेश्चन में हम लोग को डेफिशिएंसी आ रहा था. अभी देखो डेफिशिएंसी अकाउंट जैसे मैंने प्रीवियसली समझाया, आप असेट्स में से लायबिलिटी एंड कैपिटल माइनस करते हो तो आपको प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस मिल जाता है, दैट इज योर लॉसेस आ रहा है यहाँ पे. वही चीज़ यहाँ पे होने वाली है, जैसे जैसे करते जाओगे तो समझेगा. सबसे पहले तो देखो कि अगर क्वेश्चन में आपको दिया है 3 ईयर्स अगो, देखो जहाँ पे आपका क्रेडिटर्स का सारे एडजस्टमेंट्स खत्म हो रहा है उसके नीचे देखो वो टेबल के ऊपर, सेकेंड वाले टेबल के ऊपर 3 ईयर्स अगो द डेबिट बैलेंस इन द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट वॉज 77,925. 3 ईयर्स अगो दिस वॉज द बैलेंस. ओके नाउ
थ्री ईयर्स अगो मतलब 31 मार्च 2017 जो मेरा बैलेंस शीट का डेट है उसके पहले से 3 साल एंड तभी प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस है. डेबिट बैलेंस मतलब ये लॉस हो गया. पी एन एल डेबिट बैलेंस मतलब लॉस मतलब योर कैपिटल एंड लाइबिलिटी वुड बी मोर देन योर असेट्स. सो वो सबसे पहले यहाँ पे आ जाएगा एक्सेस ऑफ कैपिटल एंड लाइबिलिटीज ओवर असेट्स एज ऑन आप डेट लिख सकते हो. यू कैन राइट एज डेट. सो थ्री ईयर्स अगो मतलब 31 मार्च 2017 है तो ये ईयर चालू होगा 1/4/16. सो 1/4/15 1/4/14 एंड 1/4/13. सो दिस वुड बी योर 1 April 2014 आ जाएगा ये. और यू कैन से एज एक्सेस ऑफ कैपिटल एंड लाइबिलिटीज ओवर असेट्स इसके बदले यू कैन राइट एज थ्री ईयर्स अगो. अगर आपको वो कैलकुलेशन डेट का सब नहीं करना है तो सिंपली जो क्वेश्चन में दिया वो लिख सकते हो. सो दिस थ्री ईयर्स अगो दिस वॉज 77,925. देन क्या दिया है फिर वो जो टेबल दिया है उसमें 3 साल का 14, 15, 15, 16 एंड 16, 17 वो 3 साल का आपको ग्रॉस प्रॉफिट एक्सपेंसेस माइनस करके एक्सपेंसेस का टोटल दिया. गैस अभी वो ग्रॉस प्रॉफिट में से एक्सपेंसेस माइनस नहीं किया है. इफ़ यू जस्ट चेक फॉर फर्स्ट ईयर दैट इज 31 मार्च 2015 अगर वो आप सारे एक्सपेंसेस का टोटल करोगे देन यू विल गेट 80,990. मतलब ये ऐसा नहीं है कि 65 में से ये एक्सपेंसेस माइनस किए वरना वो उससे कम होना चाहिए था. तो 65,000 इज जीपी एंड बाकी सारे एक्सपेंसेस का टोटल इज 89,990. वो दोनों का डिफरेंस करोगे तो लॉस आएगा. सेकेंड ईयर में भी आपका लॉस ही है एंड थर्ड ईयर में भी आपका लॉस है. इफ़ यू जस्ट क्रॉस चेक वो तीनों का आप नेट करके इसमें अगर डालोगे तो आपका पीएनएल का वही डेबिट बैलेंस आएगा जो बैलेंस शीट में. विल जस्ट क्रॉस चेक देखो अपना है कितना ये 77,925 ना. उसके बाद फर्स्ट ईयर 31 मार्च 2015 ईयर एंड के लिए प्रॉफिट जीपी ऐड करो तो प्लस प्रॉफिट है तो इसमें प्रॉफिट ऐड कर दो मतलब आपका 65,000 हो जाएगा. ओके सॉरी प्रॉफिट है तो आपको माइनस करना पड़ेगा और एल्स फर्स्ट ये काम करते हैं कि प्रॉफिट्स में से नेट लॉस निकाल लेते हैं 3 साल का. तो तीनों साल का प्रॉफिट ऐड कर दो 65,000 प्लस 45,000 प्लस 40,000 तो टोटल 150 3 साल का जीपी आया. उसमें से तीनों साल का वो एक्सपेंसेस माइनस करो. टोटल दिए आपको माइनस 80,990 माइनस 66,245 माइनस 63,340. सो इज दिस कमिंग टू 60,575. सो ये अमाउंट आपका कुछ 60,575 आ रहा है. ओके एंड इसमें आप लास्ट ईयर का जो ओपनिंग आपको 3 साल पहले का जो ओपनिंग लॉस बोला है वो भी ले लो. सो 60,575 प्लस 77,925 क्योंकि वो भी लॉस ही था. सो टोटल 138,500 आ रहा है. देखो आपके बैलेंस शीट में वही आ रहा है 138,500. ये समझ में आया मतलब वो लोग ने 3 साल पहले का आपको लॉस दिया 3 साल का नेट ट्रेडिंग रिजल्ट्स दिया जिसका अगर आप नेट लॉस निकालोगे और टोटल करोगे तो आपको ईयर एंड 31 मार्च 2017 को वो नेट पीएनएल का डेबिट बैलेंस दिख जाएगा. गैस इतना समझ में आया ये जस्ट आपके क्रॉस चेक के लिए. सो चलो स्टार्ट करते हैं फॉर्मेट से. ये 3 ईयर्स अब वो इतना था ना. कहीं पर डिविडेंड और बोनस का डेटा कुछ दिया है सो इफ यू सी कहीं पर तो दिया नहीं है. सो नेट डिविडेंड एंड बोनस डिक्लेयर ड्यूरिंग द पीरियड इज निल. आप पीरियड लिख सकते हो फॉर 3 ईयर्स और अगर आप नहीं भी लिखा सिर्फ इतना लिखते हो नेट डिविडेंड एंड बोनस इज डिक्लेयर ड्यूरिंग द सेम पीरियड इज निल. नाउ नेट ट्रेडिंग लॉसेस इसमें हम लोग ने अभी जस्ट चेक किया जो 3 साल का था हम लोग को प्रॉफिट हो रहा था या लॉस हो रहा था. तीनों साल में देखो जीपी इज लोअर देन द टोटल ऑफ एक्सपेंसेस मतलब तीनों साल में आपको लॉसेस हो रहा है तो वो लॉसेस के लिए वी नीड टू प्रिपेयर फर्स्ट नोट. वो नोट से आपका आएगा. सो फर्स्ट विल प्रिपेयर दिस नोट नोट एज टू ट्रेडिंग प्रॉफिट्स एंड लॉसेस. चलो अभी इसमें फिगर्स डालते जाओ 3 ईयर्स का एक साथ डालेंगे. तो पहला कौन सा है प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन. तो देखो डेप्रिसिएशन कितना दिया है सिर्फ एक ही साल में लिखा था 6,700. गाइस इसमें आप इतना ही लिखोगे ना जितना मैंने अंडरलाइन किया है तो भी चल जाएगा. प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन इज 6,700. फिर नेक्स्ट इनकम टैक्स. सो यहाँ पे चार्ज फॉर इनकम टैक्स है चार्ज फॉर इंडियन इनकम टैक्स इतना लिख दो निल. नेक्स्ट इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स यस इट इज गिवन फॉर 8,000 ईच ईयर. सो 8,000 इंटू 3 दैट इज 24,000. नेक्स्ट क्या है पेमेंट टू डायरेक्टर्स. सो वी हैव अ डायरेक्टर फीस 1,000 ईच ईयर तो टोटल 3,000.
एक्सेप्शनल नॉन रिकरिंग आइटम्स जैसा कुछ नहीं है तो वी कैन जस्ट पुट डैश. एंड लास्ट बैलेंस क्या है, बैलेंस आपको क्या करना है, अदर ट्रेडिंग प्रॉफिट्स और लॉस. तो नेट जितनी भी आइटम्स बच गई उसका नेट निकालना है, तो निकालते जाओ गाइस. फर्स्ट यू ऐड ऑल द थ्री प्रॉफिट्स, तो 65,000 + 45,000 + 40,000, उसमें से तीनों साल का वेजेस एंड सैलरी माइनस करो क्योंकि वो हम लोग ने अलग से नहीं लिखा है यहाँ पे. सो -40,500 - -36,000 - 34,400, फिर इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस भी माइनस नहीं किया तो वो भी माइनस करो तीनों साल का, -5,750 - -6,380 - -5,260. फिर डिबेंचर इंटरेस्ट इज ऑलरेडी कंसिडर तो वो मत निकालना वापस. बैड डेट्स नहीं लिया है तो बैड डेट्स माइनस करो, -8,540 - -7,600 - -6,700. ये हुआ, अब तक आप नेगेटिव में जा चुके हो मतलब आपके लॉसेस चालू हो गए हैं. डेप्रिसिएशन तो ऑलरेडी कंसिडर हो गया, डायरेक्टर फीस हो गया. नाउ लास्ट मिसेलेनियस एक्सपेंस माइनस करो, तो -10,500 - -7,265 - -7,980. सो ये आ रहा है 26,875. तो बैलेंस अदर ट्रेडिंग प्रॉफिट्स और लॉस पर अपना यहाँ पे क्या आ रहा है, बैलेंस अदर ट्रेडिंग लॉसेस. गाइस देखो कैसे था, ये भी आपका लॉस ही था, एक्सपेंस था. टैक्स इज ऑल्सो योर एक्सपेंस, डिबेंचर इंटरेस्ट, पेमेंट टू डायरेक्टर्स, ये एक्सपेंसेस ही था, कोई नॉन रिकरिंग आइटम तो थी नहीं. और बाकी जो भी हम लोग ने नेट जितनी भी चीज़ें बची थी ट्रेडिंग की, जीपी एंड ऑल अदर लेफ्ट ओवर एक्सपेंसेस, उसका नेट किया तो भी हम लोग को लॉस ही मिल रहा है. तो नेट ट्रेडिंग लॉस कितना आ रहा है, 26,875. और अभी ये सबका टोटल करो, 6,700 + 24,000 + 3,000 + 26,875, that is 65,75. Guys, अभी जस्ट हम लोग ने किया था एक्चुअली, बट क्योंकि हम लोग को ये डिस्क्रिप्शन में दिया था, हम लोग ने अभी कैसे किया था, तीनों साल का जीपी ऐड किया था, तीनों साल के एक्सपेंसेस टोटल माइनस कर दिए थे तो भी यही आएगा. बट क्योंकि आपको नोट में स्पेसिफिक ये आइटम्स का डिस्क्लोजर मांगा है, यू हैव टू गिव दिस डिस्क्लोजर. गाइज यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है कि मुझे लिखना या नहीं लिखना, यू हैव टू राइट. ओके, हाँ अगर कोई आइटम में कुछ नहीं है, यू कैन स्किप दिस आइटम, मतलब यू कैन स्किप राइटिंग दिस आइटम, यू कैन स्किप राइटिंग दिस आइटम, वो आप स्किप कर सकते हो. बट आपको ये जिसमें आइटम्स है उसका तो आपको लिखना ही लिखना है. सो ये नेट ट्रेडिंग लॉस आ गया, तो ट्रेडिंग लॉस मतलब यहाँ पे आ जाएगा, नेट ट्रेडिंग लॉसेस आफ्टर चार्जिंग द आइटम्स शोन इन द नोट्स बिलो. तो वी हैव डन दिस नोट्स फॉर द सेम पीरियड, फॉर द सेम पीरियड तीन साल का जो था वही. सो नेट ट्रेडिंग लॉस कितना आ गया, 65,75. गाइज ये दोनों का टोटल हम लोग ने जस्ट चेक किया था, इट वॉज सेम एज योर गिवन बैलेंस शीट का पीएनएल का डेबिट बैलेंस. तो देखो यहाँ तक तो आप मैच हो गया, आपका कितना आ रहा था, 138,500 जो पीएनएल का डेबिट बैलेंस है. बट मैंने क्या बोला था, आफ्टर दिस योर स्टेटमेंट और आफ्टर दिस अकाउंट आपको जो डेफिशिएंसी और सरप्लस जो स्टेटमेंट ऑफ एसेट्स से आ रहा है वही आएगा. देखो कैसे, असेट्स माइनस लाइबिलिटी माइनस कैपिटल करते थे तो वो आता था, अभी असेट्स में भी चेंजेस हुआ है क्योंकि रियलाइज वैल्यू चेंज हुआ है. लाइबिलिटी में भी एक ऐड हो गया था, वो वर्कमैन कंपेंसेशन. ओके, बाइफर्केटिंग योर प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स एंड अनसिक्योर्ड लाइबिलिटी डज नॉट मेक कि वो लाइबिलिटी नहीं है, तो वो लाइबिलिटी तो था ही, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि जितना बुक वैल्यू था उतना ही आपने पे किया, बट एक्स्ट्रा वर्कमैन कंपेंसेशन भी आ गया. सो नेक्स्ट देखो, लॉसेस अदर देन ट्रेडिंग लॉस यहाँ पे कुछ नहीं बोला है, बट यहाँ पे बोला है देखो, एस्टिमेटेड लॉसेस नाउ रिटर्न ऑफ और फॉर विच प्रोविजन हैज बीन मेड फॉर द पर्पस ऑफ प्रिपेयरिंग द स्टेटमेंट. जब भी हम लोग ने स्टेटमेंट बनाया तो हम लोग ने असेट्स के वैल्यू चेंज किए हैं, उनके रियलाइज वैल्यू लिए हैं, तो उसका प्रोविजन करना पड़ेगा. सो स्टार्टिंग ओवर ईयर, सबसे पहले आई कैन से एस्टिमेटेड लॉस नाउ रिटर्न ऑफ, तो वो बैड डेट्स हो जाएगा क्योंकि डेटर्स देखो कम हो गया है, डेटर्स वर 25 एंड रियलाइज ओनली 20, सो दिस इज 25,000 - 20,000. सो डेटर्स का एस्टिमेटेड लॉस हो गया 5,000. नेक्स्ट यू कैन टेक ऑल द अदर आइटम्स. तो फर्स्ट गुडविल ले लेते हैं, सो लॉस ऑन गुडविल का बुक वैल्यू था 1,00,000, बट इट इज एस्टिमेटेड ओनली 1,000 एज रियलाइजेबल, सो 99,000 इज लॉस फॉर गुडविल. नेक्स्ट बिल्डिंग इज 350 एंड एस्टिमेशन इज ओनली 3,00,000,
तो बिल डिंग 3,50,000 माइनस रियलाइजेबल वैल्यू 3 लैक्स तो बैलेंस कम्स टू 50,000. नेक्स्ट यू हैव प्लान 550 का, इट इज 525. सब में देखो वैल्यू कम ही हो रहा है, मतलब अपना लॉस हो रहा है. ये कितना था 550. अगर इसमें प्रॉफिट होता रहेगा या असेट्स का वैल्यू बढ़ रहा होता तो वी वुड हैव रिटर्न ऑन द सेकेंड साइड, जहाँ पे अपना बी साइड था, जहाँ पे अपना डेफिशिएंसी रिड्यूस होता है एंड सरप्लस बढ़ता है, वहाँ पे लिखते. बट सिंस यहाँ पे सब में हम लोग का असेट्स का वैल्यू कम हो रहा है, सो दिस इज द लॉसेस 25,000. प्लांट के बाद फिक्स्चर्स 23 का हो गया 10,000. फिक्स्चर्स 23,000 माइनस 10,000 सो दिस कम्स टू 13,000. नेक्स्ट स्टॉक 38 का हो गया 31. सो दिस इज लॉस्ट बाय 7,000. नेक्स्ट डेटर्स का ऑलरेडी बैड डेट्स ले लिया है, वो ऊपर आ गया, क्योंकि देखो ये कैसा था, एस्टिमेटेड लॉसेस नाउ रिटर्न ऑफ, तो ये राइट ऑफ हुआ आपका बैड डेट्स. और फॉर विच यहाँ पे आप लिख सकते हो, और फॉर विच प्रोविजन हैज बीन मेड, तो ये सारे एस्टिमेशन है, तो उन सबका हम लोग ने प्रोविजन किया स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में, क्योंकि हम लोग ने सबके रियलाइजेबल वैल्यू लिया एंड नॉट द बुक वैल्यू. तो ये हो गया, कैश इज ऑलवेज कैश. और उसके अलावा अगर लायबिलिटी में देखोगे तो डिबेंचर्स में कोई चेंज नहीं था, बैंक ओडी में कोई चेंज नहीं था, क्रेडिटर्स भी सेम था, बट एक एक्स्ट्रा आ गया था वर्कमैन कंपनसेशन, तो वो भी मेरा एक एक्स्ट्रा लॉस हो गया वर्कमैन कंपनसेशन, एंड दैट वाज फॉर 5,000. इतनी एक्स्ट्रा चीज़ें या इतनी चीज़ें चेंज हुई है एज कम्पेयर टू योर गिवन बैलेंस शीट. यहाँ तक आप देखोगे यू आर गेटिंग 138,500. गाइस ऐसा लिखना नहीं है आपको, सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए. यहाँ तक आपको जो बैलेंस शीट का पीएनएल का डेबिट बैलेंस उतना मिल रहा था. अगर आपने बैलेंस शीट के असेट्स में से लाइबिलिटी माइनस किए होते लाइबिलिटीज, तो आपका स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में भी यही डेफिशिएंसी आता था. बट क्योंकि असेट्स के वैल्यू चेंज हुए तो वो चेंज्ड वैल्यू का इफेक्ट यहाँ पे दे दिया. सो अभी ये टोटल करते जाओगे इस कितना आ रहा है, देखो 5,000 प्लस 99,000 प्लस 50 प्लस 25 प्लस 13 प्लस 7 प्लस 5,000. सो दिस इज 2,04,000 प्लस 60,575 प्लस 77,925. सो दिस कम्स टू 342. गाइज यहाँ पे कोई अदर आइटम्स कुछ था नहीं. सो दिस कम्स टू, ये तो तीनों का टोटल स्टेटमेंट यहाँ पे मैं कंटिन्यू कर रही हूँ, 342,500. इसके अलावा एक्सेस ऑफ असेट्स था नहीं, क्योंकि वो ऑलरेडी लायबिलिटी में था, तो अगर आप ये चीज़ नहीं भी लिखोगे तो चल जाएगा. एक्चुअली नेट ट्रेडिंग प्रॉफिट भी कुछ नहीं था, तो ये भी नहीं है, और कोई प्रॉफिट्स इनकम नहीं हो रहा है, बिकॉज हर एक में आपका असेट्स का वैल्यू कम ही हो रहा है, तो ये भी नहीं है, एंड एनी अदर आइटम्स रिड्यूसिंग डेफिशिएंसी भी नहीं है. तो अगर आप ये सब के डिटेल्स के बदले सिर्फ ये एक हेडिंग लिख देते हो एंड यू जस्ट पुट डैश ओवर हियर तो भी चल जाएगा, मतलब आपका टाइम बच जाएगा ये चार पॉइंट्स लिखने का, बिकॉज उसमें कोई आइटम्स नहीं है. सो आपका नेट डेफिशिएंसी ये तो निल आ गया, तो नेट डेफिशिएंसी कितना आ गया 342,500. दिस वाज योर डेफिशिएंसी. एंड गाइस इफ यू चेक आपके स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में भी यही डेफिशिएंसी आएगा. तो देखो आपके स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में जहाँ पे हम लोग ने लास्ट में डेफिशिएंसी निकाला तो वो आपका सेम आया 342,500. मतलब यहाँ पे असेट्स माइनस लाइबिलिटीज कर रहे थे, माइनस कैपिटल कर रहे थे, असेट्स हैज रियलाइजेबल वैल्यू, तो भी आपका 342,500 आ रहा है. तो यही चीज़ आपका डेफिशिएंसी अकाउंट में आएगा. तो डेफिशिएंसी अकाउंट में भी आपने क्या किया, असेट्स माइनस लाइबिलिटी माइनस कैपिटल करने के बदले प्रॉफिट से चालू किया, वो पीरियड के सारे प्रॉफिट्स लॉस का इफेक्ट दिया, एंड जो भी असेट्स लाइबिलिटी में चेंजेस हुआ था वो चेंजेस का इफेक्ट हो गया, एंड वो भी आपका यही हुआ. मतलब आप ऐसे करो या ऐसे सॉल्व करो, दोनों का आंसर सेम ही आता है, बट यू हैव टू शो दिस डेफिशिएंसी अकाउंट, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा है. तो बस यू हैव टू रिमेंबर द पॉइंट्स, पॉइंट्स याद रखो, जैसे वहाँ पे फॉर्मेट याद रखा था, तो पॉइंट्स में पॉइंट्स याद रखो, दिस आर 6 पॉइंट्स, यहाँ पे और 4 पॉइंट्स है, तो टोटल 10 पॉइंट्स, एंड यहाँ पे आपको लिखना है ट्रेडिंग प्रॉफिट्स और लॉस के जो स्पेसिफिक डेप्रिसिएशन का, टैक्स का, डायरेक्टर फीस का, देन डिबेंचर इंटरेस्ट का, एक्सेप्शनल आइटम एंड अदर्स, उन 6 आइटम का आपको डिस्क्रिप्शन लेके टोटल नेट ट्रेडिंग लॉसेज या प्रॉफिट्स निकालना है.
इज दैट क्लियर गाइज. डेफिशिएंसी अकाउंट पे सम इतना ज़्यादा फ्रीक्वेंटली नहीं आता, बट दे कैन आस्क यू दिस एंटायर क्वेश्चन फॉर 15 मार्क्स. ओके, सो नाउ यू जस्ट कॉपी दिस. पहले बनाओगे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, देन यू विल प्रिपेयर योर डेफिशिएंसी अकाउंट. चलो ये कॉपी करो.